बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्तों आप खैर आफियत से होंगे। रियाज हसन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोड फार्म डेरा गादी खान से। तो मेरे भाई आज की वीडियो में मैं 30 आपको मुंदरी भेड़ें दिखा रहा हूँ। बड़ी ज़बरदस्त भेड़ें हैं, सारी नौजवान हैं, प्रेगनेंट है। रेट भी थोड़ा सा होगा, वीडियो एंड तक देखना, इंशाल्लाह मज़ा आएगा आपको। यार फार्मिंग के मैं आपको तौर तरीके बता रहा हूँ, आपके लिए वीआईपी वीडियो लेके आ रहा हूँ हर रोज़ की। देखो मैं अपना इतना पैसा इन्वेस्ट करके सिर्फ आप दोस्तों के शौक़ करवा रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है, मेरा कारोबार है, लेकिन ये है कि मैं आपको हर तरह की सहूलियत से आरास्ता कर रहा हूँ कि मैं कहता हूँ कि आपको अच्छी से अच्छी वीडियो दिखाऊं, अच्छे जानवर दिखाऊं, मुनासिब रेट वाले दिखाऊं, जो आप दोस्त बाहर जाके सऊदी अरब या दुबई में या कतर में जाके ओमान में या तो आप कहीं और जाके अपने 7-8 लाख रुपए 6-7 लाख रुपए लगा के तो लोगों की मज़दूरी करते हैं, मुझे उस वक़्त अफसोस होता है। यार मज़दूरी करना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन ये है जब अपने 8 लाख रुपए भी इन्वेस्ट करते हो, कम से कम 5 लाख रुपए तो आप इन्वेस्ट करते हो, परदेश भी जाते हो, घर से अगर कोई छोटा सा फ़ोन आ जाए तो बंदे का दिल जो है ना वो धक धक करता है। खैर हो कि किस वजह से कोई मसला मसाइल तो ना हुआ होगा जो मेरा फ़ोन आ गया है। तो मेरे दोस्त इस वजह से मैं आपको कहता हूँ कि आप उन्हीं 2 लाख में से अपना कारोबार करो। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह 30,000 रुपये 40,000 रुपये महाना कमाओगे, 2 लाख से भी तो आप अपने घर में भी खड़े रहोगे और अपने बच्चों में भी रहोगे और अपना बिज़नेस भी बढ़ाओगे। दुआ है, इस बरकत वाला काम है, इसको आप अपनाओ और अल्हम्दुलिल्लाह ऐश करो, अपनी ज़िंदगी बनाओ। मैं यही कहूँगा भाईजान, मेरा तो कारोबार है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लोग मेरे पास डेली आते हैं, सेल करता हूँ बकरे बकरियाँ, और मेरा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इज़्ज़त दी है, बहुत बड़ा फार्म है और माल भी बहुत बेहिसाब है। मैं शुक्र करता हूँ अल्लाह का। तो मैं कहता हूँ कि जिस तरह मैं अपने मुल्क में कारोबार कर रहा हूँ, फार्मिंग कर रहा हूँ, तो मेरे पाकिस्तानी भाई भी अपने मुल्क में अपना कारोबार करें, उसमें मज़ा है, बरकत है, बचत है। तो आज की वीडियो मैं इसी टॉपिक पे बना रहा हूँ। जितने मेरे दोस्त मेरी वीडियो देख रहे हैं, गौर करना मेरे फ़िक्रे पे कि यही मेरी बात है कि अपना कारोबार करो, चाहे थोड़े पैसों से भी करो, किसी के मोहताज नहीं रहोगे, सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के मोहताज रहोगे बस। तो इंशाअल्लाह बरकत देने वाला मेरा अल्लाह पाक है। तो अपना काम अपनी नियत और सिद्क़ के दिल से करो तो अल्लाह पाक उसमें कामयाबी देगा। मैं भेड़ें आपको दिखाता हूँ ये बैक कैमरे से, चाहे पसंद आए या ना आए, वीडियो आप पूरी देखें। तो मैं उन दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो बाहर के मुल्कों में मेरी वीडियो देखते हैं और मुझे लाइक शेयर करते हैं, कमेंट्स करते हैं, मैं उनको सलाम करता हूँ। बाकी पाकिस्तान में मेरे जितना दोस्त मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं सबको शुक्रिया अदा करता हूँ, सबका, और सबको सलाम करता हूँ। जो मेरे नए दोस्त हैं, नए सब्सक्राइबर हैं, नए व्यूवर हैं, मैं उनको छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, मेरे भाई मेरी वीडियो देखते हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को भी प्रेस करो, ताकि आल प्रेस करो, ताकि मेरी वीडियो आप डेली देख सको। और इंशाअल्लाह मैं आपके लिए सहूलत वाली वीडियो और नफ़े वाले जानवर लेके डेली हाज़िर रहूँगा आपकी खिदमत में। आप वीडियो को बैक कैमरे से देखकर अपना दिल खुश करो, मेरी चंद बातें भी सुनो, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक मदद करेगा मेरे भाई। अपने कारोबार करोगे तो किसी के मोहताज नहीं रहोगे, मैं ये आपको बार बार कहता हूँ, सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के मोहताज रहोगे। पैसा लगाओ, थोड़ा सा नफ़ा कमाओ अपना, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा नफ़ा मिलेगा। बैक कैमरे से वीडियो देखो, फिर बात करते हैं आपसे। थोड़ी सी वीडियो होगी, मुख्तसर सा रेट भी होगा इनका, वीडियो आपने एंड तक देखनी है। अरे अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। माशाल्लाह मेरे भाई, ये दिखा रहा हूँ आपको बैक कैमरे से। बैक कैमरे से दिखाने का मकसद यही होता है कि आपको ज़रा वाज़े पता चले, आप देख सकें कि किस तरह के जानवर हैं। मेरे भाई मैं आपको इसलिए बार बार कहता हूँ वीडियो में कि आप जो है ना अपना कारोबार करें। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत ज़मीनें होनी चाहिए या आपके पास बहुत ज़्यादा रकबा होना चाहिए या फार्म बड़ा होना चाहिए तब आप करें। आप एक बकरी से, एक मुंदरी भेड़ से आप कारोबार कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप लाखों का कारोबार करें, थोड़ा सा कारोबार करें, उसमें अल्लाह पाक बरकत देगा। मैं तो यही कहता हूँ कि मेरे भाई आप जो है ना सऊदी दुबई जाते हैं,
बाहर के मुल्कों में ईरान जाते हैं, इस तरह के जो है ना ओमान में जाते हैं, तो आप जहाँ जाएं जाओ, सैर के लिए जाओ या सऊदी या दुबई में सऊदी में जाओ तो आप हज उम्रे के लिए जाओ। किसी का ग़ुलाम ना बनो मेरे भाई, आपको अल्लाह पाक बहुत देगा। जब तक अपना जहन चेंज नहीं करोगे तब तक कोई तब्दीली नहीं आएगी। आप अपना ये माइंड बनाओ कि ये सोच रखो कि हमने इंशाअल्लाह अपना कारोबार करना है। मैं ये भी नहीं कहता आपको सिर्फ फार्मिंग करो, मैं तो ये कहूँगा कि अपना कोई भी बिज़नेस करो, थोड़े पैसों में कर लो माशाल्लाह। मैं कहता हूँ भाईजान जो भी करें अपना कारोबार करें, अपना बिज़नेस करें, उसमें यार बड़ी बरकत है। जब आप मज़दूरी करते हैं तो वो भी हलाल है, उसमें भी बरकत है, लेकिन जब आप अपना बिज़नेस करते हैं कारोबार में बड़ी बरकत है। बिज़नेस सिर्फ अपने कारोबार को कहा जाता है, जो भी आप जो है ना कारोबार करें अपना करें। बाकी मेरे भाई अगर ये फार्मिंग की तरफ आओगे तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई मोहताजी नहीं रहेगी, तंग दस्ती नहीं रहेगी, गुर्बत नहीं रहेगी। आप अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर नफ़ा कमाओगे, बेहतर रिज़्क़ और अच्छा रोज़गार कमाओगे इस फार्मिंग से। हम देखो, हम दो जैसे लोग हैं, हम कर रहे हैं तो हमें देखो अगर नफ़े ना मिलते या हमें रिज़्क़ ना मिलता या हमें कोई ऐसा नफ़ा ना होता जिससे हमारा कारोबार बढ़े तो हम कब करते। देखो दिन ब दिन हम आपको 10 के दिखाते थे वीडियो, 5 की दिखाते थे, 20 की दिखाते थे, अब हम आपको सैकड़ों में दिखाते हैं। तो इसलिए कारोबार में बरकत बहुत है मेरे भाई, अल्लाह पाक इसमें बहुत बरकत रखी है अल्लाह पाक ने। तो आज मैं ये जो भेड़ों की वीडियो दिखा रहा हूँ, मैं ये कहता हूँ इसमें से नहीं, आपको जो भी जानवर चाहिए हो, और तो भला खलील जो भी आपको जानवर चाहिए उसमें से आप 2 रखें, 10 रखें, 1 रखें, जितना आपकी हैसियत है आप उतना कारोबार करो। और कुछ दोस्त जो अमीर तरीन पैसे वाले लोग हैं, मैं उनको कहूँगा अगर आपने कोई सवाब कमाना है तो किसी गरीब को बकरियां जो आपके रिश्तेदारों में हों या आपके आस-पास में पड़ोस में हों, तो उन गरीब लोगों को आप भेड़ बकरियां ला के दे सकते हो, कहीं से भी ला के दे दें तो आपको इंशाअल्लाह आपको भी जो है ना बचत होगी, आपको भी नफ़ा मिलेगा, उन गरीबों का भी फ़ायदा हो जाएगा, वो भी आपको दुआएं देंगे, आपके रिज़्क़ में उम्र में बरकत होगी। हम भी इसी तरह करते हैं, गरीबों के साथ हम भी तामुन करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी यही कह रहा हूँ कि आप दोस्त जितने मेरे वीडियो देख रहे हैं, आप अगर फार्मिंग करना चाहते हैं तो इसमें बड़ी बरकत है मेरे भाई, सोचें मत, आप फार्मिंग का काम करें। इसमें बहुत छोटे जानवर रखें तो भेड़ बकरियां उसमें ज़्यादा नफ़ा है, बड़े की निस्बत छोटी भेड़ बकरियों में ज़्यादा नफ़ा है। अब बड़े जानवर रखते हैं गाय भैंस, तो उसका नफ़ा इतना फार्मिंग में है या नहीं, लेकिन मेरा तजुर्बा नहीं है, लेकिन मुझे ये पता है कि भेड़ बकरियों में बहुत ज़्यादा नफ़ा है। ये बड़ी भेड़ें हैं, इसमें जो मैं दिखा रहा हूँ इसमें 30 हैं, 30 भेड़ें हैं। एक जो है ना बड़ा ब्रीडर है, ब्रीडर भी मैं आपको दिखाता हूँ। भेड़ें ज़रा देख लें, देख कितना लेंथ वाली अच्छी फेस नकोल बड़ा ज़बरदस्त है। इस तरह की भेड़ें हैं। ये आपको जो जिस रेट पे देने वाला हूँ ना, आप फ़ौरन मुझे फ़ोन करेंगे, कहेंगे रियाज भाई हमें जल्दी ये हमारे नाम कर दें। टोकन बयान आप लगवा सकते हैं, बाकी पेमेंट इधर आके दे सकते हैं। इसमें ये छोटा मुंद्रा खड़ा ये शामिल नहीं है, ये इसमें शामिल नहीं है लाट में। बाकी जो है ना, बाकी बड़े सारे जो देख रहे हैं बड़ी भेड़ें हैं, बड़े तोता फेस में अच्छा फेस है इनका, मुड़ा हुआ नकोड़ा है। ये आपको मिलेंगी मुनासिब थोड़े से रेट में, सिर्फ 22,500 में मिलेंगी। ब्रीडर का रेट अलग होगा, ये 22,500 में ऐसी भेड़ें आपको मिलेंगी जो आपका दिल खुश कर देंगी। ठीक है मेरे भाई, ब्रीडर जो है ना, ब्रीडर मैं आपको दिखा देता हूँ। पकड़ा यार ब्रीडर, ये बड़ा ब्रीडर जो है इनका माशाल्लाह, ये देख बड़ा ज़बरदस्त ब्रीडर। देखें इनका फेस, देखें आप, माशाल्लाह खुश हो जाएंगे। ये नस्ल है इंशाअल्लाह, इसी तरह की आपको चीज़ें दिखाते रहेंगे और क्वालिटी में ज़बरदस्त है माशाल्लाह। ये देखिए ये ब्रीडर है मेरे भाई। बाकी भेड़ें मुंदरी बड़ी ज़बरदस्त हैं, रेट मुनासिब माकूल है। जो भी भाई ख़रीदना चाहे जल्दी आ जाए। और लोकेशन मेरी डेरा गादी खान है, फार्म का नाम बिस्मिल्लाह गोट फार्म है। तो इंशाल्लाह आपके साथ हमारा ताउन रहेगा। जितने मेरे दोस्त वीडियो को देख रहे हैं, लाइक शेयर मेरा हक बनता है। फेसबुक पेज है मेरा, फेसबुक पेज पे आप जो है ना लाइक शेयर ज़रूर करना है, पेज को भी ज़रूर देखना है, फॉलो करना है। इंशाल्लाह आपके साथ मेरा ताउन रहेगा। चल यार ठीक है मेरे भाई, इंशाल्लाह दिन की रही तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह।